मौसम में फिर से अचानक से बदलाव आना शुरू हो गया है, ठंड अचानक से होनी शुरू हो गई है, विंटर्स आर अबाउट टू कम, सर्दी का मौसम शुरू होने वाला है। सवाल आ रहे थे कि ऐसे में खांसी की दिक्कत होनी शुरू हो गई है। कुड बी ड्राई कफ, मोस्टली ड्राई कफ, गले में खराश, इचिंग, नॉन स्टॉप कॉन्स्टेंटली जैसे बंदा खांसता रहता है, बच्चों में और बुजुर्गों में अक्सर देखने में आया है। ऐसा कुछ है ना, तो जो सिम्टम्स के आधार पर दवा आती है उसके साथ ना एक डलका मारा जरूर ऐड कीजिएगा। मोस्ट ऑफ द केसेस में डलका मारा अकेली काम कर जाती है। 30 CH पोटेंसी में दिन में 2 से 3 बार दीजिएगा, एक ही 2 दिन में राहत मिलनी शुरू हो जाती है। ऐसे मौसम पर्टिकुलर चेंज ऑफ वेदर इज देयर एंड कफ सिम्टम्स हैव स्टार्टेड, डलका मारा बस रखिएगा।